चलो दोस्तों, कोई फालतू की बातें नहीं, सीधा चलते हैं 70,000 रुपए के अंदर बेस्ट पीसी बनाने पर। सबसे पहले इस बिल्ड का दिल Ryzen 5 3600 प्रोसेसर। ये तेज भी है, एफिशिएंट भी है और गेमिंग और मल्टीटास्किंग के लिए बिल्कुल परफेक्ट। इसे पेयर करो MSI B450 Tomahawk Max मदरबोर्ड के साथ, दमदार परफॉर्मेंस और फ्यूचर अपग्रेड्स के लिए। अब ग्राफिक्स के लिए हमारा चॉइस है NVIDIA GTX 1660 Super। 1080p गेमिंग के लिए ये जानवर है और ज्यादा जेब पे भारी भी नहीं पड़ेगा। चीजों को स्मूथ और तेज रखने के लिए 16GB Corsair Vengeance LPX रैम भी चाहिए। स्टोरेज सैमसंग का 500GB NVMe SSD, बिजली की तरह तेज बूट टाइम्स और लोड